डॉक्टर, अगर मदर को भी कोई इन्फेक्शन हो तो क्या आप सजेस्ट करते हैं कि उनको भी ब्रेस्ट फीड करानी चाहिए? अगर मदर को कॉफ, कोल्ड या फीवर होता है तो प्रॉक्सिमिटी की वजह से संभावक है, जैसे हम और आप एक दूसरे से इन्फेक्शन लग सकता है, लेकिन इसके साथ भी हाइजीन मेंटेन हो सकती है। और अगर मदर अपने मास्क पहन ले तो आराम से ब्रेस्ट फीड कर सकती है। और ब्रेस्ट फीड रोकनी नहीं चाहिए, चाहे कुछ भी हो। दवाइयाँ जो डॉक्टर दे रहे हैं मदर को, मोस्ट मेडिसिन आर सेफ एंड कैन बी यूज्ड।